हाय गाइस, आई वांट टू शो समथिंग। तो यहाँ पे फ्रिज के अंदर देखो कौन बैठा है। मेरा बिल्ला। उसको इतनी ज़्यादा गर्मी लग रही थी, लाइक लिटरली वो जाके फ्रिज में बैठ गया। मुझे तो डर लग रहा था कि कहीं मतलब मैं फ्रिज बंद करूँ तो वो डर ना जाए। बट मेरे फ्रिज बंद करने के बाद भी उसे घंटा असर नहीं पड़ा कुछ भी। वो अंदर ही सुकून से बैठा था। मैंने थोड़ी देर बाद खोल के देखा था और फिर बाद में जब वो ठंडा हो गया तो मैंने उसको बाहर निकाल दिया था। डोंट वरी, उसको अंदर नहीं रखा था। बट दिस इज़ सो फनी। काश हम भी इतने छोटे होते कि हम भी इस फ्रिज में फिक्स हो सकते। मतलब इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही कि नहाने के 5 मिनट बाद ऐसा लग रहा है हम पसीने से नहा चुके हैं। मतलब तो ये तो जानवर, इन्हें हम क्या ही बोल सकते हैं। तो इन्हें हमें समझना